हेलो गाइस, वेलकम टू द कॉमर्स फैक्ट्री। ये है हमारी क्लास 12 बिजनेस स्टडी चैप्टर नंबर 1 नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट का पार्ट 2। पार्ट 1 में हमने मीनिंग ऑफ मैनेजमेंट पढ़ लिया था, कॉन्सेप्ट ऑफ मैनेजमेंट पढ़ लिया था, कैरेक्टरिस्टिक एंड फीचर्स ऑफ मैनेजमेंट पढ़ लिया था। आज के हम पार्ट से हम ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट और आगे का गो थ्रू करेंगे। तो सबसे पहले हम रिवाइज कर लेते हैं। आपको मैंने अपने पहले वीडियो में बताया था कि मास्टर चार्ट का हमें फ़ायदा क्या होने वाला है। जब भी हम चैप्टर को रिवाइज करेंगे मास्टर चार्ट के थ्रू करेंगे। और आपको एक चीज़ बता दूँ, ये है स्टिकी नोट्स। आप स्टिकी नोट्स का यूज़ कैसे कर सकते हैं रिवीजन के दौरान, और हमारे नोट्स से आपको पूरा बताऊंगा। बने रहिए इस वीडियो में। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने सभी दोस्तों के साथ जिनको ये चैप्टर की ज़रूरत है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं पढ़ा था मीनिंग ऑफ मैनेजमेंट। मीनिंग ऑफ मैनेजमेंट क्या था? मैनेजमेंट इज द आर्ट ऑफ गेटिंग थिंग्स डन थ्रू अदर विद द एम ऑफ अचीविंग गोल इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। इसका मतलब क्या बताया था मैंने आपको इसका मतलब बताया था कि मैनेजमेंट एक ऐसी कला है जिसके थ्रू, या फिर एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर हम अपना काम दूसरों से कराते हैं, या फिर एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर हम अपना काम दूसरों से कराते हैं क्योंकि हमें ऑर्गेनाइजेशन के गोल को अचीव करना है और वो काम इफेक्टिवली एंड एफिशिएंट भी होना चाहिए। वो हमारा मैनेजमेंट कहता है। कंसेप्ट ऑफ मैनेजमेंट में हमने पढ़ा था कि दो तरह के कॉन्सेप्ट होते हैं। एक था हमारा ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट, दूसरा था हमारा मॉडर्न कॉन्सेप्ट। ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट हमारा कहता था कि मैनेजमेंट, ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट हमारा वहीं तक रिस्ट्रिक्ट था कि अपने काम को दूसरों से कराना ही मैनेजमेंट कहलाता है। बट मॉडर्न कॉन्सेप्ट ने इस पूरी डेफिनेशन को बदल दी। मॉडर्न कॉन्सेप्ट ने कहा था कि अपना काम दूसरों से कराना मैनेजमेंट तो कहलाता है, बट वो काम इफेक्टिव और एफिशिएंट भी होना चाहिए। और कैरेक्टरिस्टिक ऑफ फीचर्स ऑफ मैनेजमेंट मैंने आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताई थी। वो शॉर्ट ट्रिक क्या थी, याद करिए। वो शॉर्ट ट्रिक क्या थी? वो मैंने मेमोरी टेक्निक आपको दी थी। इंटेंजिबल सीएम ने जीडीपी डाउन कर दी। क्या दी थी मैंने आपको इसकी? कैरेक्टरिस्टिक एंड फीचर्स ऑफ मैनेजमेंट की मेमोरी टेक्निक। इंटेंजिबल सीएम ने जीडीपी डाउन कर दी। इंटेंजिबल से था हमारा मैनेजमेंट इज एन इंटेंजिबल फोर्स। सीएम के सी से था हमारा मैनेजमेंट इज अ कंटिन्यूस प्रोसेस। एम से था हमारा मैनेजमेंट इज अ मल्टी डायमेंशनल प्रोसेस। इंटेंजिबल सीएम हो गया। जीडीपी, जी से था हमारा ग्रुप एक्टिविटी और गोल ओरिएंटेड। मैनेजमेंट इज अ गोल ओरिएंटेड प्रोसेस, मैनेजमेंट इज अ ग्रुप एक्टिविटी। डी से था हमारा मैनेजमेंट इज अ डायनामिक फंक्शन, मैनेजमेंट वर्क इन डायनामिक फंक्शन। और पी से था हमारा मैनेजमेंट इज एन ऑल परवेसिव। पूरा याद हो गया ना? मैंने कहा था ये मेमोरी टेक्निक आपके बहुत फायदेमंद है, आप इसको फॉलो करिए। आज की वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट से। अभी मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपके नोट्स चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम से ले सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज हम करने वाले हैं हमारा, ये हमारा हो चुका था, ये रहा ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट। गाइस, मैनेजमेंट की जो ऑब्जेक्टिव, वो तीन तरह की ऑब्जेक्टिव होती है। हमारा पहला होता है ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, दूसरा होता है हमारा सोशल ऑब्जेक्टिव, और तीसरा होता है हमारा पर्सनल ऑब्जेक्टिव। ठीक है, तो हमारा जो ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट क्वेश्चन आएगा तो बेसिकली किसी भी मैनेजमेंट की तीन ऑब्जेक्टिव होती हैं। पहला, ऑर्गेनाइजेशन के जो ऑब्जेक्टिव है उसको पूरा करना है। दूसरा, सोसाइटीज़ के जो ऑब्जेक्टिव है हमसे, कंपनी से, उसको भी पूरा करना है। और तीसरा, पर्सनल ऑब्जेक्टिव, मतलब जो कंपनी में जो वर्कर्स काम करते हैं या फिर जो मैनेजमेंट पर्सनल, जो मैनेजमेंट का पर्सनल ऑब्जेक्टिव हो, इनकम ग्रोथ होना, या फिर इंक्रीमेंटेशन जो भी होता है, वो सब हमारा पर्सनल ऑब्जेक्टिव में आता है। सोसाइटी से रिलेटेड काम हमारे सोसाइटी ऑब्जेक्ट सोशल ऑब्जेक्टिव में आते हैं, और ग्रोथ से रिलेटेड काम हमारे ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव में आते हैं। अब इसको हम क्लियरली डिफाइन करते हैं पीछे। ये रहा। सबसे पहले हम बात करते हैं अपन ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव की। तो क्या लिखा है यहाँ पे देखो, दीज आर दोज रिलेटेड विद सर्वाइवल, प्रॉफिट अर्निंग एंड ग्रोथ ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन। मतलब एक कंपनी, एक ऑर्गेनाइजेशन, उसके ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं? उसके ऑब्जेक्टिव यही होता है ना कि वो मार्केट में सर्वाइव कर पाए, प्रॉफिट अर्न कर पाए, ग्रोथ हो उसका। ऐसा तो नहीं कि कोई कंपनी चाहे कि इस साल हमारा 100 करोड़ का प्रॉफिट हो तो अगले साल अभी हमारा 100 का हो। हर कंपनी चाहती है कि उसकी प्रॉफिट क्या हो, मैक्सिमाइज हो, उसका मार्केट में क्या हो, ग्रोथ हो, वो मार्केट में क्या कर पाए, सर्वाइव कर पाए। तो जब भी हम बात करेंगे ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव की तो यहाँ पे ये 4 पॉइंट आएंगे: सर्वाइवल, प्रॉफिट अर्निंग, ग्रोथ ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन। देखो गाइस, ये मेरे समरी नोट्स है, आप इससे पढ़कर पूरा का पूरा बिजनेस स्टडी का पेपर छाप सकते हो। मैंने यहाँ पर जो वर्ड आपको बताया, हाईलाइट किए हुए, अंडरलाइन किए हुए, ये है कीवर्ड्स। कोई सा भी क्वेश्चन आए, कितने भी नंबर का क्वेश्चन आए, अगर आपने कीवर्ड लिखे हैं, उसको हाईलाइट किए हैं, और वर्डिंग आपने अपने, क्योंकि आप 12th के स्टूडेंट हो, आपको इंग्लिश कैसे लिखते हैं ये आना चाहिए। आंसर को, आंसर की ड्राफ्टिंग आपको आनी चाहिए। जो मेन थिंग होता है, कीवर्ड मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूँ। इस नोट से आपको पूरे पूरे 100 में से 100 नंबर वाली पढ़ाई की नॉलेज मिलेगी, बट ये आपको मेहनत करना पड़ेगा। तो कभी भी ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव की बात है तो ये 4 वर्ड आपको याद आना चाहिए कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का सर्वाइवल, प्रॉफिट अर्निंग, ग्रोथ और
उसकी मतलब उस कंपनी की ग्रोथ, ये चीज़ हमारी क्या होती है, ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव होती है। जब भी हम सोशल ऑब्जेक्टिव की बात करें तो सिर्फ सिंपल सी बात है, एनी ऑब्जेक्टिव विच इन्वॉल्व्स बेनिफिट ऑफ सोसाइटी, एनी ऑब्जेक्टिव विच इन्वॉल्व्स बेनिफिट ऑफ सोसाइटी या बेनिफिट्स फॉर सोसाइटी इज नोन एज सोशल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ मैनेजमेंट। ठीक है, कोई भी ऐसा ऑब्जेक्टिव हो या कोई भी ऐसा सोसाइटी की नीड्स हो या कोई भी ऐसा ऑब्जेक्टिव हो बिजनेस का जिससे सोसाइटी को फ़ायदा मिले, दैट इज़ नोन एज सोसाइटी सोशल ऑब्जेक्टिव। फिर अपन बात करते हैं पर्सनल ऑब्जेक्टिव की। यहाँ पे पढ़ो, दीज आर रिलेटेड टू फुलफिलिंग द फाइनेंशियल सोशल एंड हायर लेवल नीड्स ऑफ एम्प्लॉयज। पर्सनल में कौन आते हैं, जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉय है, जो हमारा स्टाफ है, उनकी जो पर्सनल नीड्स है उनको फुलफिल करना हमारे पर्सनल ऑब्जेक्टिव में आता है। तो साफ सीधी बात है, हमारा ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट का टॉपिक कितने तरह के होते हैं, 3 तरह के होते हैं, ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, सोशल ऑब्जेक्टिव, पर्सनल ऑब्जेक्टिव। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव कौन सा ऑब्जेक्टिव होता है, एनी ऑब्जेक्टिव विच इज रिलेटेड टू द ऑर्गेनाइजेशन in terms of survival of the organization, in terms of profit earning and in terms of profit maximization या फिर growth। ठीक है, when we talk about the social objective, these involves creation of benefits for the society, any objective of this, any objective of management which involve the creation of the benefit for the society is known as social objective। when we talk about the personal objective, these are related to fulfilling the फाइनेंशियल सोशल एंड हायर लेवल नीड्स ऑफ एम्प्लॉय की नीड्स को, स्टाफ की नीड्स को पूरा करना हमारा पर्सनल ऑब्जेक्टिव में आ जाता है। अब हम बात करते हैं हमारा अगला टॉपिक जो कि है इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट। देखो, हमारा फीचर्स ऑफ मैनेजमेंट और हमारा इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट काफ़ी हद तक सेम है। डिफरेंस तो है क्योंकि फीचर्स अलग होते हैं, इंपॉर्टेंस अलग होते हैं, बट इस टॉपिक में क्या है, फीचर्स और इंपॉर्टेंस की जो वर्ड्स है ना वो काफ़ी हद तक सेम है। अगर आपने वो मैंने जो आपको मेमोरी टेक्निक दी थी ना, इंटेंजिबल सीएम ने जीडीपी डाउन कर दी, अगर आपको वो डेफिनेशन या अगर वो आपको मेमोरी टेक्निक याद होगी ना तो आप इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट भी अच्छे से लिख पाओगे। पहला क्या है, इट हेल्प्स इन अचीविंग ग्रुप गोल्स। वहाँ भी क्या था, गोल ओरिएंटेड, यहाँ पे क्या है, ग्रुप गोल। मतलब मैनेजमेंट क्या करता है, मैनेजमेंट हमें हेल्प करता है अपने ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव करने में। दूसरा, इट इंक्रीजेज एफिशिएंसी, मतलब ये हमारी एफिशिएंसी को बढ़ाता है। मैंने पहले कहा था अगर हम काम को मैनेज करते हुए चलेंगे तो हमारी एफिशिएंसी भी अच्छी होगी और हम इफेक्टिवली काम भी कर पाएंगे। ठीक है, फिर इट क्रिएट्स अ डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन। मैनेजमेंट हमेशा एक डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन को क्रिएट करता है। मीन्स आपको मैंने मैनेजमेंट के फंक्शन, मैनेजमेंट का जो हमने यहाँ पढ़ा था, मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे जो मैंने आपको पढ़ा था यहाँ पर, मैनेजमेंट इज अ डायनेमिक फंक्शन। मीन्स ये जो डायनेमिक सिचुएशंस आते हैं ना हमारे ऑर्गेनाइजेशन में, वहाँ भी हमारा मैनेजमेंट काम कर सकता है। क्यों? क्योंकि हमने उस हिसाब से प्लान कर सकते हैं। हमारे मैनेजमेंट की खास बात क्या होती है कि मार्केट में कोई भी सिचुएशन ऐसा आया कि हमें अपने प्लान को चेंज करना है तो हम तुरंत बोर्ड मीटिंग बैठा सकते हैं और उस प्लान को चेंज करके उसके अकॉर्डिंग एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो यहीं पर बताया कि इट क्रिएट्स अ डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, कि मतलब अगर डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन आया ना तो ये एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट कर देता है कि हम उससे निकल पाए। फिर आता है इट हेल्प्स इन अचीविंग पर्सनल ऑब्जेक्टिव। ये जो हमने पर्सनल ऑब्जेक्टिव लिखा था ना उसको अचीव करने में भी हेल्प करता है। ठीक है, फिर इट हेल्प्स इन द डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी। यहाँ पे हमने सोशल ऑब्जेक्टिव लिखा था ना, उसको भी हेल्प करता है अचीव करने में। ठीक है, देखो मैं सिंपल सी बता रहा हूँ, अगर आपने पीछे की चीज़ याद कर रखे हैं, फीचर्स ऑफ मैनेजमेंट पढ़ा हुआ है, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ मैनेजमेंट पढ़ा हुआ है, तो इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट आपको खुद याद आ जाएंगे। बस आपको क्या करना है, वहाँ पर लिखा था मैनेजमेंट इज, यहाँ पे लगाना है आपको इट हेल्प्स। वहाँ पे था मैनेजमेंट इज अ ग्रुप और गोल ओरिएंटेड प्रोसेस, यहाँ पे लिखना है आपको इट हेल्प्स इन अचीविंग गोल्स। सिंपल सी बात है। फिर अपन अब यहाँ पे देखो, मैंने को एक डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन दी है आपको। इंपॉर्टेंस क्या होते हैं, हेल्प और क्रिएट, हेल्प और क्रिएट। हेल्प किस किस में करेगा, क्रिएट किस किस में करेगा। हेल्प करेगा हमारा ये ग्रुप गोल्स, पहला हमारा हेल्प करेगा ग्रुप गोल्स में, दूसरा करेगा पर्सनल ऑब्जेक्टिव में, तीसरा करेगा सोशल डेवलपमेंट या सोसाइटी डेवलपमेंट में, और क्रिएट क्या करेगा हमारा डायनामिक ऑर्गेनाइजेशन और हमारा एफिशिएंसी, मतलब इंक्रीज करेगा हमारी एफिशिएंसी। तो ये डायग्राम से भी आप एक बार में ही पूरा टॉपिक रिवाइज कर सकते हो। और हमारे पास मास्टर चार्ट तो है ही, उसका मैं आपको लास्ट में ब्रह्मास्त्र दूंगा कि आप स्टिक नोट्स का और मास्टर चार्ट का यूज़ कैसे कर सकते हो पूरा पेपर, मतलब पूरा चैप्टर एक पेज पे रिवाइज करने में। अब हम आते हैं अपन नेचर ऑफ मैनेजमेंट के ऊपर। जब हम बात करें नेचर ऑफ मैनेजमेंट तो हमारे पास 4 तरीके के आते हैं नेचर ऑफ मैनेजमेंट। मैनेजमेंट एज एन आर्ट, मैनेजमेंट एज अ साइंस, मैनेजमेंट एज अ
मैनेजमेंट इज अ साइंस एज वेल एज आर्ट्स और मैनेजमेंट एज अ प्रोफेशन। जो इसमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ना वो मैनेजमेंट एज अ प्रोफेशन और मैनेजमेंट एज एन आर्ट पे बनता है, बट आपको कवर सारे करने हैं, तैयारी आपको सबकी करनी है, एग्जामिनेशन में कुछ भी आ सकता है। सबसे पहले अपन बात करते हैं मैनेजमेंट एज एन आर्ट पे। अब जो मैं पढ़ रहा हूँ उसको सुनो और फिर मैं आपको बाद में डिफाइन करूँगा कि मैं क्या बताना चाह रहा था इसके थ्रू। सबसे पहले मैनेजमेंट एज एन आर्ट, लाइक एन आर्ट मैनेजमेंट इज अ पर्सनलाइज्ड प्रोसेस इन विच मैनेजर्स अप्लाई देयर पर्सनल एक्सपीरियंस इन रियल लाइफ सिचुएशन। देखो, हमने मैनेजमेंट को आर्ट क्यों कहा है, हमने मैनेजमेंट को आर्ट क्यों कहा है, क्यों कहा है, क्योंकि मैनेजमेंट क्या है, एक ऐसा प्रोसेस है ना जिसमें हम ना सिर्फ टेक्निकल ज्ञान या फिर जो एकेडमिक ज्ञान है ना वो नहीं लगा सकते, हमारे पास पर्सनल एक्सपीरियंस होना चाहिए। लाइक एन आर्ट हमारे पास पर्सनल एक्सपीरियंस होना चाहिए जिसको अप्लाई करके हम सिचुएशन से बाहर निकल पाए। ठीक है, हमारे पास अगर एक्सपीरियंस होगा, हमने पहले वो सिचुएशन हैंडल की होगी, तो हम उस एक्सपीरियंस को हम मैनेजमेंट पे लगा सकते हैं और उस पर्टिकुलर सिचुएशन से बाहर निकल सकते हैं। ठीक है, तो हम मैनेजमेंट को आर्ट क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमेशा एकेडमिक नॉलेज की ज़रूरत नहीं पड़ती, टेक्निकल नॉलेज की ज़रूरत नहीं पड़ती, हमें यहाँ पर पर्सनल एक्सपीरियंस भी चाहिए, रियल लाइफ सिचुएशंस के एक्सपीरियंस भी चाहिए, तभी मैनेजमेंट अच्छे से काम कर पाएगा। क्योंकि आपको पता है मैनेजमेंट का काम होता है प्लानिंग करना, ड्राफ्टिंग करना, हमें क्या अचीव करना है, हमारे गोल क्या होने वाले हैं, तो वो हमारा, इसलिए मैनेजमेंट को हम आर्ट कहते हैं। ठीक है, जब हम बात करें मैनेजमेंट एज अ साइंस, लाइक अ साइंस मैनेजमेंट हैज अ सिस्टमेटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज दैट एक्सप्लेन्स जर्नल ट्रूथ ऑफ फैक्चुअल सिचुएशन, बट इट इज़ नॉट कंसिडर्ड as a perfect science as it is a concerned with human behavior which is unpredictable। अब हम बात करते हैं मैनेजमेंट को हम साइंस क्यों कहते हैं, नेचर क्यों मैनेजमेंट का साइंस की तरह है, क्योंकि साइंस में क्या होता है, सिस्टमेटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज होता है, मतलब एक जो होता है ना कि हाँ ये बोल दिया तो बोल दिया, अगर हमने बात कर दिया कि हाँ मैनेजमेंट का इंपॉर्टेंस ये है, अचीविंग ग्रुप गोल्स, एफिशिएंसी को इंक्रीज करना, डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट करना, तो यही होगा। समझे ना, मतलब मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। देखो मैनेजमेंट एक ऐसा ब्रॉड टर्म है, बहुत ब्रॉड टर्म है, 11th 12th में ना आपको हल्का सा टच किया हुआ है कि मैनेजमेंट क्या है। मैं आपको ये पूरा ब्रॉड व्यू नहीं दे सकता क्योंकि फिर आप कन्फ्यूज हो जाओगे, आपको जितना नीड है मैं आपको उतना ही बता रहा हूँ। तो मैनेजमेंट एक ब्रॉड टर्म है, यहाँ पे इसके सिस्टमेटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज का बोलने का मतलब ये है कि जरूरी नहीं है कि मैनेजमेंट में हमेशा रियल लाइफ सिचुएशन की ही एक्टिविटीज़ ली जाएंगी। कभी कभी सिचुएशन ऐसी आती है ना कि हमें मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स को फॉलो करना पड़ता है। सेकंड चैप्टर में आप पढ़ोगे फ्योल के प्रिंसिपल, FW टेलर के साइंटिफिक रूल्स, तो वो रूल्स भी मैनेजमेंट में क्या है, एक उसको स्ट्रक्चर देते हैं, मैनेजमेंट की जो प्रोसेस है ना उसको एक स्ट्रक्चर देते हैं। तो कभी कभी हमें मैनेजमेंट में उन चीज़ों को भी फॉलो करना पड़ता है रेदर देन रियल लाइफ सिचुएशन और पर्सनल स्किल। देखो यहाँ पे जो एज एन आर्ट है, एज एन साइंस है, मैनेजमेंट हर कुछ है, मतलब मैनेजमेंट को यहाँ पे बताया गया कि एज एन आर्ट क्या है, एज एन साइंस क्या है, एज एन प्रोफेशनल क्या है। ठीक है, मैनेजमेंट असल में इन सब चीज़ों का मिक्सचर है, मैं आपको लास्ट में इसको कन्वे करूंगा। तो मैनेजमेंट एज अ साइंस क्या है, साइंस की तरह ये भी सिस्टमेटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज है। जैसे साइंस में होता है ना, जो एक बार केमिकल फॉर्मेशन लिख दिया तो वो हो गया, उसको कोई तोड़ नहीं सकता, वैसा वाला सिस्टम है। जनरल ट्रूथ है, मतलब हर सबके लिए ट्रूथ है। अब फ्यूल के जो हम 14 प्रिंसिपल पढ़ेंगे ना वो सबके सब हर जगह पूरी दुनिया में एक जैसा सबके लिए लगेंगे। ठीक है, ऐसा नहीं कि इंडिया में फ्यूल के प्रिंसिपल बदल जाते हैं और अमेरिका में बदल जाते हैं, फ्यूल के प्रिंसिपल यहाँ भी सेम है वहाँ भी सेम है। ठीक है, और इट इज़ अ बट कभी कभी क्या होता है ये परफेक्ट साइंस नहीं है, क्योंकि ये ह्यूमन बिहेवियर पे भी डिपेंड करता है, क्योंकि ह्यूमन का बिहेवियर क्या है, अनप्रिडिक्टेबल है। ठीक है, आपको ये वर्ड पूरा डिट्टो याद करना पड़ेगा, मैं आपको यहाँ पे समझा सकता हूँ क्योंकि ये एक थ्योरी सब्जेक्ट है, मैं आपको यहाँ पे रटवा नहीं सकता। हाँ, जहाँ पे मैं आपको याद करवाने की मेमोरी टेक्निक दे सकता हूँ वो मैं आपको वहाँ दे के आपका काम ईजी करवा सकता हूँ, बट जब जब बात है कि रटने की तो मैं बताता हूँ कि भाई ये चीज़ है रटने लायक, तो वैसे ये चीज़ है ना रटने लायक है। अगर हम आर्ट की बात करें तो पर्सनलाइज्ड प्रोसेस है, पर्सनल एक्सपीरियंस है, रियल लाइफ सिचुएशन से डील करता है, इसलिए मैनेजमेंट एज एन आर्ट हम कहते हैं। क्योंकि आपको सिंपल सा मैंने फर्स्ट चैप्टर में बताया था, मोटा का एग्जाम मतलब मुकेश अंबानी एग्जाम्पल लेके, रियल लाइफ एग्जाम्पल लेके। ठीक है, वही सिस्टम यहाँ पे है। साइंस की हम बात क्यों करते हैं, क्योंकि सिस्टमेटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज है, फ्यूल के प्रिंसिपल इंडिया में भी यहाँ ए सेम है और अमेरिका में भी सेम है। अब अपन हम बात करते हैं मैनेजमेंट इज साइंस एज वेल एज आर्ट। मैनेजमेंट इज साइंस एज वेल एज आर्ट बिकॉज इट इज combination of organized body of knowledge
दैट इज साइंस एंड स्किल ऑफ एप्लीकेशन ऑफ द नॉलेज दैट इज आर्ट। देखो कभी अपन बात करेंगे ना स्किलफुल एप्लीकेशन ऑफ दिस नॉलेज, ये तब आएगा जब हमारे पास रियल लाइफ सिचुएशन हो, क्योंकि स्किलफुल एप्लीकेशन किसके पास होगा, जिसके पास जिसने रियल लाइफ सिचुएशन से डील करी हुई होगी, उसके पास आएगा हमारा, जिसके पास पर्सनल एक्सपीरियंस होगा, ठीक है। और हमने ये करा ऑर्गेनाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज, वही फ्यूल के प्रिंसिपल एग्जांपल हो गया, क्योंकि मैनेजमेंट क्या है, कभी कभी हम ऑर्गेनाइज्ड वो जो कुछ ऐसे प्रिंसिपल है जो इंडिया में और जो बाहर हर जगह मैनेजमेंट के जो प्रिंसिपल सेम लगते हैं, उसको हम बोलते हैं ऑर्गेनाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज, ठीक है। तो जब भी हम देखो साइंस क्या होता है, साइंस एक वो चीज़ है जो एक बार प्रूव कर दी, जो डिस्कवर कर दी, जो लिख दी, न्यूटन की जो फॉर्मूले लिख दिए आज तक वही फॉलो होते हैं, आइंस्टाइन ने जो थ्योरी दी थी आज तक वही फॉलो होती है। तो वैसे ही मैनेजमेंट में भी है, FW टेलर और फ्योल ने जो प्रिंसिपल दिए थे मैनेजमेंट के आज तक वही फॉलो होते हैं, ठीक है। फिर अपन हम बात करते हैं मैनेजमेंट एज अ प्रोफेशन की। लाइक अ प्रोफेशन मैनेजमेंट हैज़ वेल डिफाइंड बॉडी ऑफ नॉलेज। आप सबको बता दूं इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट ऑफ इंडिया IMI, ठीक है, ये इंडिया में एक मैनेजमेंट का वो है प्रोसेस। आपको पता होगा CA के लिए इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑफ इंडिया है, CS के लिए इंस्टीट्यूट ऑफ कंपनी सेक्रेटरी ऑफ इंडिया है, वैसे ही मैनेजमेंट के लिए IMI इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट ऑफ इंडिया है। और आपने IIM इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट का भी नाम सुना होगा, ठीक है। तो मैनेजमेंट एज अ प्रोफेशन में क्या है, इट इज़ अ वेल डिफाइंड बॉडी ऑफ नॉलेज बट इट इज़ नॉट कंसिडर्ड एज अ फुल फ्लैज प्रोफेशन। इसे हम फुल फ्लैज प्रोफेशन क्यों नहीं कहते, देखो किसी भी चीज़ को प्रोफेशन कहने के लिए हमारे पास 3-4 चीज़ें होती हैं। पहला, उसका जो उसकी कोई पर्टिकुलर डिग्री होनी चाहिए। आज हम कह तो देते हैं कि हाँ जिसने MBA करी है, मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन करी है, या फिर जिसने BBA करी है, या जिसने PGDM करी है, वो हमारा मैनेजर बन सकता है, ये हम कह देते हैं। बट ऐसा रियल लाइफ में तो है नहीं। अगर हम बड़ी बड़ी कंपनीज की बात करें तो बड़े बड़े पोस्ट पर आज वैसे लोग हैं जिन्होंने आज तक कोई पढ़ाई नहीं करी है। बड़े बड़े स्टार्टअप, बड़े बड़े बिजनेस आज वो लोग खोल के बैठे हैं जिनके पास 12th की डिग्री भी नहीं है ना। तो आजकल क्या चल रहा है कि बड़े बड़े लेवल पर वो लोग भी बैठे हैं जिनके पास मैनेजमेंट की कोई डिग्री नहीं है। तो मैनेजमेंट को हम किसी प्रोफेशन में इसलिए नहीं इंक्लूड कर सकते क्योंकि यहाँ पर वेल डिफाइंड बॉडी ऑफ नॉलेज तो है बट इट इज़ नॉट कंसिडर्ड फुल पर्सन नॉलेज, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जिनके पास कोई डिग्री नहीं है बट वो भी एक अच्छे लेवल पर मैनेजमेंट कर रहे हैं। लैक्स कंटेंट डिस्टिंक्ट फीचर ऑफ प्रोफेशन, जैसे कोड ऑफ कंडक्ट नहीं है, प्रोफेशनल एसोसिएशन है, जैसे मैंने कहा था ना इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑफ इंडिया CA के लिए होता है, मैनेजमेंट वालों के लिए भी IMI है, बट वो एक क्या बोलते हैं, एक सेट ऑफ एक्ट नहीं है। जैसे ICAI जो है ना, ये एक पार्लियामेंट के थ्रू पास हुआ एक्ट है जो CA के जितने भी प्रोफेशन, जो इंडिया में CA का प्रोफेशन है वो ये रेगुलेट करता है। मैनेजमेंट के लिए ऐसा कोई एक्ट नहीं बना हुआ इंडिया में, ठीक है। तो इसे हम प्रोफेशन इसलिए नहीं कहते क्योंकि इनका कोई कोड ऑफ कंडक्ट भी नहीं है, इनकी कोई प्रोफेशनल एसोसिएशन भी नहीं है, इसलिए इनको हम मैनेजमेंट एज अ प्रोफेशन नहीं कहा जाता, ठीक है। अब हम बात करते हैं लेवल ऑफ मैनेजमेंट की। दो तरह मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में बताया था डायग्राम प्रेजेंटेशन से, मैं आपको फिर बता रहा हूँ एक ही बार में। ये पिरामिड बना रहा हूँ मैं, टॉप मिडल फॉरमैन। यहाँ पे अपन बात करेंगे टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट की, यहाँ पे अपन बात करेंगे मिडल लेवल ऑफ मैनेजमेंट की, यहाँ पे हम बात करेंगे फॉरमैन की। जितने भी हमारे CEO होते हैं या फिर चेयरमैन होते हैं, जिसने मेरा फर्स्ट वीडियो देखा होगा उसको समझ आ गया होगा मैं क्या बताने वाला हूँ। जितने भी हमारे जनरल मैनेजर, जैसे हम GM कहते हैं, या फिर जैसे हम प्रोडक्ट मैनेजर कहते हैं, वो मिडल में आता है। जितने भी हमारे सुपरवाइज़र होते हैं या फिर जितने भी हमारे फोरमैन होते हैं, वर्कर होते हैं, वो हमारे थर्ड लेवल में आ जाते हैं, ठीक है। वही बात है यहाँ पे। टॉप लेवल में हमारा क्या आएगा, इट कंसिस्ट ऑफ मेंबर हु आर कंसर्न विथ फ्रेमिंग ऑफ पॉलिसी। जो हमारे टॉप लेवल में बंदे होते हैं ना, जो हमारे टॉप लेवल में बंदे होते हैं CEO, चेयरमैन, ये क्या करते हैं, ये पॉलिसी को फ्रेम करते हैं, ये बनाते हैं मैनेजमेंट, ये गोल को डिसाइड करते हैं, विजन बनाते हैं, मिशन बनाते हैं, ठीक है। अगर हम रिलायंस की एग्जांपल ले तो मोटा भाई मुकेश अंबानी, ये अपन आते हैं टॉप लेवल में, क्योंकि रिलायंस जियो को क्या करना है, रिलायंस पेट्रोकेमिकल्स को क्या करना है, रिलायंस जियो, रिलायंस पेट्रोकेमिकल्स, इनको क्या करना है, इनका विजन क्या है, मिशन क्या है, ये मुकेश अंबानी डिसाइड करते हैं। तो ये हमारे CEO या चेयरमैन, मतलब जो हमारे टॉप लेवल होते हैं उनमें आते हैं। जहाँ पर हम बात करते हैं मिडिल लेवल की, तो रिलायंस जियो का मैनेजर, अब ये तो है नहीं कि मुकेश अंबानी रिलायंस जियो के मैनेजर भी बनेंगे, मुकेश अंबानी तो पूरे रिलायंस इंडस्ट्रीज के वो है, हेड है। तो इनका जो एक डिवीजन है रिलायंस जियो के नाम से, इसका जो मैनेजर होगा ना, जो आगे फर्दर एग्जीक्यूट करेगा मुकेश अंबानी के विजन को या मिशन को या फिर उनके गोल को, वो होगा हमारा मिडिल लेवल। और जो रिलायंस जियो में काम करने वाले वर्कर होंगे
वो हमारे आएंगे थर्ड लेवल पे, समझ गए। अगर मैं जियो का एग्जांपल लूँ तो मुकेश अंबानी MA, इसका रिलायंस जियो का MD या फिर रिलायंस जियो का DM, सॉरी डिविजनल मैनेजर DM, और फिर ये आते हैं हमारे वर्कर या फिर सुपरवाइज़र। ये हमारा टॉप हो गया, ये हमारा मिडल हो गया, ये हमारा लोअर हो गया, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पर कही हुई है। टॉप लेवल वाला क्या करता है, फ्रेमिंग ऑफ पॉलिसी। मिडिल लेवल वाला क्या करता है, वर्क ऑफ इम्प्लीमेंटेशन, रीजनल मैनेजर या फिर हेड ऑफ डिपार्टमेंट। और ऑपरेशन लेवल क्या करता है, एग्जीक्यूशन ऑफ वर्क। मुकेश अंबानी पॉलिसी को फ्रेम करेंगे, जो रिलायंस जियो का जो मैनेजर है वो वर्क को इम्प्लीमेंट करेगा पॉलिसी के हिसाब से, और जो ऑपरेशनल लेवल यानी जो वर्कर्स हैं या फिर जो फॉरमैन है, जो सुपरवाइजर है, वो ग्राउंड लेवल पे वर्क को एग्जीक्यूट करेंगे। एग्जाम्पल सबके साथ में दिए हुए हैं, नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे, डाउनलोड करो, प्रिंट आउट निकालो, पढ़ो, धूम मचा दो। फिर हम बात करते हैं फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट के ऊपर, जो मैंने आपको पहली वीडियो में बताया था। प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग। मैं इन पांचों के ऊपर अभी बात नहीं करूंगा, इन पांचों के ऊपर अलग चैप्टर बने हुए, वहां पे इनकी में डीप में डिस्कशन होगा। फर्स्ट चैप्टर में इनका डेफिनेशन दिया हुआ है, बट यहाँ पढ़ के कोई फायदा नहीं जब हम उसे बाकी के चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो जैसे आप वहां पढ़ोगे ना, तो ये सारे आपको क्लियर अपने आप हो जाएंगे, ठीक है। फिर लास्ट टॉपिक है इस टॉपिक का, इस चैप्टर का, जो है मीनिंग ऑफ कोऑर्डिनेशन। इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है मीनिंग ऑफ कोऑर्डिनेशन। देखो यार, कोऑर्डिनेशन क्या होता है, देखो गाइस वीडियो थोड़ी लंबी बन रही है, बट फर्स्ट वीडियो ऑलरेडी 19 मिनट की है, ये वीडियो भी 20-22 मिनट 25 मिनट की बन के आपका फर्स्ट चैप्टर पूरा खत्म हो जाएगा, नोट्स आपको मिल जाएंगे, इसलिए मैं इस वीडियो को थोड़ा लंबा खींच रहा हूँ। लास्ट टॉपिक ये मीनिंग ऑफ कोऑर्डिनेशन। जब हम कोऑर्डिनेशन की बात करते हैं ना, तो कोऑर्डिनेशन का मतलब होता है तालमेल। सिंपल लैंग्वेज बोलो ना मैं से, तो इसका मतलब होता है ताल मेल। देखो, मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में बताया था कि जो मैनेजमेंट होता है ना, वो एक प्रोसेस होता है, ठीक है। प्रोसेस क्या होता है कि हमें काम करवाना है बाकी लोगों से, ताकि ऑर्गेनाइजेशन के जो हमारी कंपनी है उसके गोल को हम अचीव कर पाए। अब देखो, हमने तो बोल दिया कि प्रोसेस है, बट एक ये प्रोसेस कब फॉलो होगा, जब सारे लोग मिलकर काम करेंगे। और सारे लोग मिलकर काम तब कब करेंगे, जब उनके बीच में तालमेल, जब उनके बीच में कम्युनिकेशन अच्छा होगा तब, ठीक है। मैंने आपको नैरो लैंग्वेज वो मतलब ऊपर ऊपर से समझा दिया, अब मैं आपको बता रहा हूँ कि डेफिनेशन क्या है। कोऑर्डिनेशन इज द फोर्स दैट बाइंड्स ऑल द फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट। इट इज कंसिडर्ड एज एन एसेंस ऑफ मैनेजमेंट। ऑल द फंक्शन क्या थे बताया ना, जो मैंने आपको बताया था, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग। मतलब ये जो चारों पांचों फंक्शन है, इसको जो इकट्ठे बाइंड करता है ना, मतलब प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, इन सारे प्रोसेस को जो एक साथ जोड़ के रखता है, उसे हम बोलते हैं कोऑर्डिनेशन, समझे। अब इसकी डेफिनेशन क्या है, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ कोऑर्डिनेशन, बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में सबसे इंपॉर्टेंट हॉट टॉपिक में से आता है, केस स्टडी भी इसके ऊपर बन के आ सकती है, ध्यान से सुनो। कोऑर्डिनेशन इज द प्रोसेस वेयर बाय एन एग्जीक्यूटिव डेवलप एन ऑर्डिनरी पैटर्न ऑफ अ ग्रुप एफर्ट अमॉन्ग हिज सबऑर्डिनेट एंड सिक्योर्स यूनिटी ऑफ एक्शन इन द परस्यूट ऑफ कॉमन पर्पस। देखो, यहाँ भी बोले ना कॉमन पर्पस, वो कॉमन पर्पस क्या होगा, गोल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। मतलब कोऑर्डिनेशन भी एक प्रोसेस है, जैसे मैनेजमेंट एक प्रोसेस था ना, वैसे कोऑर्डिनेशन भी एक प्रोसेस है। बट मैनेजमेंट में क्या था, मैनेजमेंट में था कि हमें काम करवाना है दूसरों से, ताकि हमारा काम क्या और टाइम पे पूरा और मिनिमम कॉस्ट, यानी इफेक्टिवली भी और एफिशिएंटली भी हो। लेकिन बिना कोऑर्डिनेशन के मैनेजमेंट कभी नहीं हो सकता, क्योंकि मैनेजमेंट की डेफिनेशन तो हमें हमारी वहीं पे ख़त्म हो जाती है कि काम करवाना है, बट काम को किस तरह से करवाना है, कि भाई लोगों से करवाना है, लोगों की अपनी फीलिंग्स होती हैं, सब लोगों का नेचर अलग अलग होता है, तो उन सबको इकट्ठे कैसे जोड़ के रखना है, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पर हमने प्लान तो कर लिया कि हमें 1,000 करोड़ का टर्नओवर अचीव करना है, प्लान पूरा तैयार है, मैनेजमेंट जो है वो पूरी तैयार है कि हमें ये करना है, बट मैनेजमेंट काम किससे कराना है, हमारे वर्कर से करवाना है। अब एक वर्कर हमारा होगा सेल डिपार्टमेंट का, दूसरा होगा हमारा परचेज डिपार्टमेंट का, तीसरा होगा हमारा मार्केटिंग का, चौथा होगा हमारा फाइनेंस का। अगर इन सब के बीच में तालमेल, इन सब के बीच में कोऑर्डिनेशन अच्छा नहीं होगा ना, तो ये हमारा 1,000 करोड़ का टर्नओवर नहीं पूरा हो पाएगा। मैनेजमेंट अच्छी थी, प्लान भी बन चुका था, बट काम क्यों नहीं हो पाया, क्योंकि इन सब के बीच में कोऑर्डिनेशन नहीं था।
सिंपल सी बात है। अब पता लगा ना कोऑर्डिनेशन क्यों इंपॉर्टेंट है आपसी तालमेल के लिए। तो कोऑर्डिनेशन इज द प्रोसेस वेयर बाय एन एग्जीक्यूटिव डेवलप एन ऑर्डिनरी पैटर्न, एक पैटर्न फॉलो करते हैं, एक प्लान को डेवलप करते हैं। जैसे कि आपने किसी किसी ऑर्गेनाइजेशन में सुना होगा, हम डायरेक्टिंग चैप्टर में पढ़ेंगे, कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन होता है, किसी में फॉर्मल होता है, किसी में इनफॉर्मल होता है, ठीक है। तो ऐसे पैटर्न को फॉलो किया जाता है ताकि हम सारे जो लोग हैं ना हमारे कंपनी के, उनके बीच में एक बाइंडिंग प्रोसेस ला पाए, ताकि लोग आपस में जुड़े हो, किसी से किसी का मतभेद ना हो। दोबारा डेफिनेशन पढ़ता हूँ, कोऑर्डिनेशन इज द प्रोसेस वेयर बाय एन एग्जीक्यूटिव डेवलप, एक एग्जीक्यूटिव, यहाँ पे एग्जीक्यूटिव कौन होगा, कोई हेड ऑफ डिपार्टमेंट होगा, या फिर हमारा सीईओ होगा, या फिर मुकेश अंबानी खुद होंगे। वो डेवलप करते हैं, क्या डेवलप करते हैं, ऑर्डिनरी पैटर्न, एक ऐसा पैटर्न ऑफ ग्रुप एफर्ट, मतलब साथ में काम करने के लिए, साथ में काम करने के लिए ऐसा पैटर्न डेवलप करते हैं, किनके बीच में, अमॉन्ग हिज सबऑर्डिनेट, जो उनके जितने भी सबऑर्डिनेट होंगे ना, फाइनेंस के, मार्केटिंग के, सेल्स के, जो हमारे वर्कर्स होंगे, जो हमारे स्टाफ होगा, उनके बीच में एक पैटर्न डेवलप करते हैं। और क्या सिक्योर करते हैं, एंड सिक्योर यूनिटी ऑफ एक्शन। यूनिटी ऑफ एक्शन का मतलब वो सारे साथ मिलके काम करें, ठीक है, इन द परस्यूट कॉमन पर्पस। अब आपको पूरा क्लियर हो गया होगा, मैंने इतने अच्छे से बता दिया कि एक मैनेजमेंट, एक मतलब मैनेजमेंट का कोई एग्जीक्यूटिव या फिर हेड ऑफ डिपार्टमेंट एक ऐसे पैटर्न को डेवलप करता है अपने सबऑर्डिनेट्स के बीच में, ताकि वो सारे मिलके काम कर सके और ऑर्गेनाइजेशन के जो गोल है उनको अचीव कर सके। सिंपल, ठीक है, वर्ड याद कर लेना, कीवर्ड्स मैंने हाईलाइट कर ही दिए हैं। अब अपन बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कोऑर्डिनेशन। बात सीधी है, फीचर्स ऑफ मैनेजमेंट था ना, वैसे ही है। ग्रुप एफर्ट, इट इंटीग्रेट्स ग्रुप एफर्ट, ठीक है। इंटीग्रेट्स ग्रुप एफर्ट का मतलब जो ग्रुप है ना हमारा, उसके काम को जोड़ता है, इंटीग्रेट करता है। इट इंश्योर यूनिटी ऑफ एक्शन, ये इंश्योर करता है कि हमारा जो काम हो ना वो यूनिटी में हो, ठीक है, साथ मिलकर हो। इट इज़ अ कंटिन्यूस प्रोसेस, ठीक है, वही बात है जो मैंने कहा था, मैनेजमेंट इज अ कंटिन्यूस प्रोसेस, ये भी कंटिन्यूस प्रोसेस है। क्यों, एक बार हमारा गोल अचीव हो गया तो अगले साल के लिए अगला गोल बनेगा, तो उस अगले गोल को अचीव करने के लिए अगला कोऑर्डिनेशन बनेगा, ठीक है। इट इज़ रिक्वायर्ड इन ऑल ऑर्गेनाइजेशन एट एवरी लेवल, वही है, ऑल परवेसिव वाला है, ये हर ऑर्गेनाइजेशन में रिक्वायरमेंट है, चाहे हमारी ऑर्गेनाइजेशन बड़ी है चाहे छोटी है, चाहे हमारा प्रॉफिट मेकिंग है या फिर नॉन प्रॉफिट मेकिंग है। इट इज़ डेलिब्रेट फंक्शन। डेलिब्रेट फंक्शन का मतलब क्या होता है, ये दूसरों पे निर्भर करता है, डेलिब्रेट, ये एक डेलिब्रेट फंक्शन है। मतलब क्या होता है, ये देखो मैनेजमेंट में ना हम ग्रुप एक्टिविटी में काम करते हैं, तो हमें लोगों को सुनना भी पड़ता है, ठीक है, उन सबसे सजेशन लेने पड़ते हैं, उनके विचारों को सुनना पड़ता है, तभी तो काम इकट्ठे होगा। वरना फिर दूसरा क्या समझेगा कि मुझे अंडररेटेड कर रहा है, तो वो जब जब वो सोचेगा कि मेरे को अंडररेट कर रहा है, तो वो ढंग से अपनी एफिशिएंसी, अपनी इफेक्टिवनेस से काम नहीं कर पाएगा। तो ये एक डेलिब्रेट फंक्शन है, मतलब हमें यहाँ पे अपने सबऑर्डिनेट को सुनना भी पड़ता है, उनसे सलाह मशवरा करना पड़ता है, भले ही लास्ट में हम अपनी चलाएं। मुकेश अंबानी सबसे पूछते हैं, लास्ट में वही चलाते हैं जो उनको सही लगता है। ऐसा भी नहीं कि वो मन मर्जी करते हैं अपनी, बट ये मतलब मैं सिंपल सी बता रहा हूँ कि कोऑर्डिनेशन हमारा तब सक्सेसफुल होगा ना जब हम उनसे भी पूछेंगे, उनको लगना चाहिए, उनको उनको मोटिवेशन मिलती है। अगर कोई तुम्हारा हेड, तुम्हारा मालिक तुमसे आके पूछेगा कि बताओ मैं ये करने वाला, तुमको क्या लगता है, ये सही है गलत है, तो वही वर्कर में अलग ही ऊर्जा आ जाएगी, अलग ही जान आ जाएगी, अलग ही खुश हो जाएगा वो, ठीक है। इसलिए ये डेलिब्रेट फंक्शन है, ठीक है। इट इज़ अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑल मैनेजर्स, मतलब प्रोडक्ट का जो मैनेजर होगा, सेल का जो मैनेजर होगा, फाइनेंस का जो मैनेजर होगा, मार्केटिंग का जो मैनेजर होगा, या फिर पूरे ऑर्गेनाइजेशन का जो मैनेजर होगा, सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जो कि कोऑर्डिनेशन को बना के रखे, मतलब कोऑर्डिनेशन को बना के रखना सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। फिर हम आते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन के ऊपर। ये हमारा क्या है, नेसेसरी टू मैनेज लार्ज ऑर्गेनाइजेशन। अगर हम बड़ी कंपनी की बात करें तो वहाँ पे कोऑर्डिनेशन नहीं होगा तो कभी भी गोल को अचीव नहीं कर पाएंगे, इसलिए हमारा नेसेसरी है। ड्यू टू फंक्शनल डिफरेंशिएशन इन डिपार्टमेंट एंड डिवीजन इट इज़ रिक्वायर्ड टू ब्रिंग डिग्री ऑफ होमोजेनिटी। वही फंक्शनल डिफरेंशिएशन का मतलब होता है हमारा प्लानिंग अलग है, हमारा प्लानिंग अलग है, हमारा प्लानिंग अलग है, हमारा ऑर्गेनाइजिंग अलग है, हमारा स्टाफिंग अलग है, हमारा डायरेक्टिंग अलग है, हमारा कंट्रोलिंग अलग है, और हमारा बिजनेस एक है, लेकिन हमारे सारे फंक्शन क्या है, अलग अलग है। अगर इनके बीच में तालमेल नहीं होगा ना, अगर हमारे सेल वाले को नहीं पता कि हमारे प्रोडक्शन वाले ने कितना डेवलप किया है, या फिर हमारे मतलब इनको नहीं पता ना कि दूसरा वाला क्या कर रहा है, हमारे प्रोडक्शन को नहीं पता कि सेल वाले का प्लान क्या है, मार्केटिंग वाले को नहीं पता कि सेल वाला कितना सेल करना चाहता है, इनके बीच में तालमेल ही नहीं बना, तो क्या होगा, कभी भी काम ठीक समय पर नहीं हो पाएगा, फ्लो जो है काम का वो बिगड़ जाएगा। तो वहाँ पर हमें कोऑर्डिनेशन जरूरत पड़ती है। इट क्रिएट अ यूनिटी ऑफ एक्शन अमॉन्ग स्पेशलिस्ट, वही है, ये क्रिएट करता है यूनिटी ऑफ एक्शन को। तो गाइज मैंने आपको पूरा चैप्टर ढंग से पढ़ा दिया है, फर्स्ट चैप्टर ढंग से जितना मैंने इस वीडियो में बता दिया आपके लिए मस्ट है। 2 वीडियो बनी है, एक 19 मिनट की बनेगी, दूसरी 30 मिनट की बनने जा रही है, मतलब लगभग 1 घंटे से भी कम समय में ये फर्स्ट चैप्टर पूरा हो गया है। अब मैं आपको मास्टर चार्ट पे ले जाके एक बार पूरा चैप्टर रिवाइज करवा देता हूँ। ये हमारा आ गया मास्टर चार्ट। अब देखो
हमने पहले पढ़ा मीनिंग ऑफ मैनेजमेंट। मैनेजमेंट इज एन आर्ट ऑफ गेटिंग थिंग्स डन विद द एम ऑफ अचीविंग गोल इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। कॉन्सेप्ट ऑफ मैनेजमेंट दो तरह के होते हैं, ट्रेडिशनल, मॉडर्न। ट्रेडिशनल क्या कहता है, दूसरों से अपना काम करवाना ही मैनेजमेंट है, बट मॉडर्न क्या कहता है, नहीं, काम दूसरों से करवाना मैनेजमेंट तो होता है, बट वो काम इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली भी होना चाहिए। कैरेक्टरिस्टिक ऑफ मैनेजमेंट, इंटेंजिबल, सी ने जीडीपी डाउन कर दी, इंटेंजिबल से इंटेंजिबल फोर्स है, सी से कंटिन्यूअल प्रोसेस है, एम से मल्टी डायमेंशनल है, जी से ग्रुप एक्टिविटी है, गोल ओरिएंटेड है, डी से डायनामिक फंक्शन है, और पी से ऑल परवेसिव है। ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट तीन होते हैं, ऑर्गेनाइजेशनल, सोशल, पर्सनल। ऑर्गेनाइजेशन में क्या होता है, सर्वाइवल आता है, ऑर्गेनाइजेशन में सर्वाइवल आता है, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन आता है, और क्या आता है, हमारा ग्रोथ आता है। सोशल में क्या आता है, कोई भी ऑब्जेक्टिव जिसमें क्या हो, सोसाइटी की नीड्स पूरी हो, सोसाइटी का बेनिफिट हो, सोशल ऑब्जेक्टिव होता है। पर्सनल में क्या आता है, एम्प्लॉय से रिलेटेड हमारे ऑब्जेक्टिव। फिर इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट बताया था मैंने, वही है ग्रुप एक्टिविटी एफिशिएंसी को इंक्रीज करता है, ठीक है, हमारा डायनेमिक, क्रिएट डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ये सब हमारा इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट है। नेचर एंड मैनेजमेंट, आर्ट, साइंस और प्रोफेशन में बताया था। आर्ट में क्या था, सिस्टम, वो क्या बोलते हैं, रियल लाइफ एक्सपीरियंस, पर्सनल स्किल्स। साइंस में क्या आता है, सिस्टमेटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज। प्रोफेशन में क्या आता है, प्रोफेशन में क्या आता है, कोड ऑफ कंडक्ट, प्रोफेशनल एसोसिएशन, ठीक है। लेवल ऑफ मैनेजमेंट क्या होते हैं, तीन तरह के होते हैं, टॉप लेवल मैनेजमेंट, मिडिल लेवल मैनेजमेंट, लोअर लेवल मैनेजमेंट। टॉप में हम बात करते हैं सीईओ, सीएफओ की, जो हमारे पॉलिसी को बनाते हैं। मिडिल में क्या आते हैं, जो पॉलिसी को एग्जीक्यूट, वो पॉलिसी को इंप्लीमेंट करते हैं अपने अपने डिवीजन में। और लोअर लेवल में क्या आते हैं, जो फॉरमैन, जो काम को एग्जीक्यूट करते हैं। फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट आपको नहीं पढ़ा है, क्योंकि ये जो हम अगले आने वाले चैप्टर में ढंग से पढ़ने वाले, डीप में पढ़ने वाले हैं। तो फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट क्या होता है, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, ये 5 फंक्शन होते हैं मैनेजमेंट के, जिनके ऊपर 5 चैप्टर बने हुए हैं। और मीनिंग ऑफ कोऑर्डिनेशन में क्या होता है, कोऑर्डिनेशन क्या होता है, हमारा एक एग्जीक्यूटिव एक ऐसे पैटर्न को, एक ऐसे ऑर्डिनरी पैटर्न को फॉलो करता है, एक ऐसे पैटर्न को क्रिएट करता है सबऑर्डिनेट्स के बीच में, ताकि वो यूनाइट होकर काम कर पाए, इकट्ठे होकर काम कर पाए, ताकि हमारा ऑर्गेनाइजेशन का गोल टाइम पे अचीव हो। इंपॉर्टेंस क्या होते हैं बता दिया है, हमारा कोऑर्डिनेशन का मैंने आपको बता दिया है। तो 31 मिनट की वीडियो बनी है, रिवीजन ही मैंने आपको करवा दिया, अच्छे से पढ़ाया। चार्ट्स आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम के चैनल पर लिंक में मिल जाएगी, फॉलो कीजिए और शेयर कीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ। थैंक यू फ्रेंड्स, स्टे कनेक्टेड विद अस।